हेलो भाई, स्वागत है आपका मेरे एक नए वीडियो में। आज की वीडियो में बात करूँगा भाई रैकलिंग नॉइज़, ठीक है ना। ये और मैं प्रैक्टिकल बताऊंगा आपको, इसमें मैं बिल्कुल जो जेन्युइन चीज़ है वही मैं आपके सामने रखूंगा, ठीक है ना। ये मेरी मारुति गाड़ी है, मारुति वैगनार 2012, 55-56 हज़ार किलोमीटर चल चुकी है। रैकलिंग नॉइज़ सुनना, मैं आपको एक बार डोर बंद कर देता हूँ उसके, ठीक है। पहली बात तो ये आप ये सुनो, जो बाहर का मिरर है ना, ये कितना मूव कर रहा है। अभी तो ये प्लेन सड़क है, आगे जाएगी खराब सड़क भी आ गई, तब आपको अच्छे से पता लगेगी कि क्या मारुति की जो रिलायबिलिटी है फिट एंड फिनिश में वो कितनी सही रहती है, क्या कुछ उसमें रिस्पॉन्स रहता है। लॉक डोर की स्पीड थी, अब देखो मिरर कितना हिल रहा है। मिरर मेरे साथ रहते हैं। पीछे से भाई बहुत गंदी आवाज़ आती है अगर आप सुनोगे तो, ठीक है ना। पीछे से पता नहीं किस तरह की रैकलिंग नॉइज़ इसमें आती है भाई, जो सही नहीं लगती। एक बार इन बंदों को जाने दो, फिर ये डिस्टर्ब करेंगे। पूरा आगे तक जाने दो, फिर मैं आपको बताता हूँ भाई। बाकी जो ये एसी वैन्स हैं, इनसे कोई रैकलिंग नॉइज़ आती, स्टीयरिंग से अब तक कोई रैकलिंग नॉइज़ नहीं आ रही। रैकलिंग नॉइज़ जो आती है भाई, वो आती है इन खिड़कियों से, जो मैं आपको बता रहा हूँ। 1 2 3 4 5वीं डिग्गी, ठीक है, 5 नंबर की है, जो 5 नंबर पे जो हमारी ये रहेगी, इनसे भाई रैकलिंग नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है। और एक छत की प्रॉब्लम है, आपको बताऊँ। नहीं देखो आप, और यहाँ देखना, यहाँ ये प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये देखो छत से कितनी बेकार की आवाज़ भाई इसमें आ रखी है। अब मैं आपको सुनाता हूँ, देखो भाई। सुन पा रहे हो आप पीछे से आवाज़? और आगे से देख लो, ये इस चीज़ की आवाज़ है। स्टीयरिंग से कोई नॉइस नहीं है भाई। ठीक है, आगे डैशबोर्ड से कोई इतनी खास नॉइस नहीं है। नॉइस जो है भाई पीछे से आ रही है, देखो। और डोर में आपको डोर सुना देता हूँ। देखो पीछे से आती है भाई नॉइस, जो मैं पिछली जो डिग्गी है ना, डिग्गी के मिरर से अगर मैं उसमें फील करूँ तो भाई वहां से थोड़ी आवाज़ जो है हमारी आती है। सड़क तो काफ़ी ख़राब है वैसे तो भाई, रूरल एरियाज़ की हैं, कहीं पे भी आप इस तरह के एक्सपेरिमेंट कर लो, ठीक है। बाकी भाई ये मिरर हो गए, इनसे आवाज़ आती है मारुति की। ये आपसे ये मैं ऐसी बात नहीं बता रहा कि पर्टिकुलर इसी गाड़ी में भाई, अब आप मारुति की नई भी गाड़ी ले लो ना, जहाँ पे जो उनकी रैकलिंग नॉइज़ आती है वो आप काफ़ी सुनना, एसी वैन्स में से आने लगती है। और जो भाई इसकी खिड़कियाँ होती है ना, विंडोज़, ठीक है ना, विंडोज़ से काफ़ी भाई इसकी आवाज़ आती है भाई, जो आपकी पिछली डिग्गी हो गई। और जो इनके डोर ट्रिम होते हैं ना, इनमें से काफ़ी आवाज़ आती है। ये देखो कैसी आवाज़ आ रही है, सुन रहे हो? ये आवाज़ आ रही है भाई वाइपर की। और भाई एक जो मैंने डिसएडवांटेज बताई जो इसमें रैकलिंग नॉइज़ की आई भाई, वो आई इसकी छत से भाई काफ़ी बुरी नॉइज़ इसकी आती है यार। मैं इसलिए शांत था कि आप काफ़ी सुन लो इसकी आवाज़, ठीक है ना। तो ये काफ़ी भाई आवाज़ आती है इसकी रैकलिंग नॉइज़ से। बाकी नहीं है भाई, आप जब आपकी गाड़ी काफ़ी पुरानी हो जाती है वो भाई, इसको टाइट तो आपको बार बार कसवाना तो खैर खुद से पड़ता ही है भाई। आपको उसको सही से मेंटेन रखोगे तो भाई क्या ही बात होगी। तो ये थी कुछ इसकी रैकलिंग नॉइज़ की भाई सिचुएशन। तो भाई अब हम आ चुके हैं मार्केट में, और अब भी देख लो आप इसकी क्या सिचुएशन है रैकलिंग नॉइज़। वैसे प्लेन रोड पे तो भाई इसकी काफ़ी कम साइलेंट गाड़ी है भाई, ठीक है ना। तो इतने टाइम में भी भाई गाड़ी इतनी बज रही है तो भाई मेरे हिसाब से जेन्युइन है, क्योंकि गाड़ी भाई काफ़ी चल चुकी है, खराब रोड्स पे चल चुकी है। तो इतनी अगर नॉइज़ आ रही है फिर तो भाई जेन्युइन है, ठीक है ना। बाकी आप देख लो अभी गाड़ी बिल्कुल साइलेंट है। तो भाई होप आप समझ गए होंगे। तो भाई वीडियो देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।